जय श्री राम भाइयों। तो चेक करें, अपने पास है आईफोन 16 प्रो। बैक ग्लास चेंज होने के लिए नीचे गिरने की वजह से डैमेज हो गया और सारे कलर अवेलेबल हैं। जो भी आपके पास कलर का फ़ोन है सबके बैक ग्लास मिल जाएंगे। और ये है अपना दूसरा हॉस्पिटल मोबाइल रिपेयरिंग का। चेक कर सकते हो, यहाँ पे सारी बड़ी मशीनें लगती हैं। किडनी फेल, विडनी फेल, सब हार्ट का ऑपरेशन, ये वो सब होता है यहाँ पे। तो और आते संदीप भाई ने खोल के और काम कर दिया शुरू बैक ग्लास उतारने का। तो किसी भी भाई को कोई भी तरह का काम करना हो, आईफोन से रिलेटिव या एंड्रॉयड से रिलेटिव, कोई भी प्रॉब्लम आपके फ़ोन के अंदर, सब तरह काम होता है। आईसी लेवल का, फ्रंट ग्लास चेंज करना, बैक ग्लास चेंज करना, स्क्रीन चेंज करनी, कैमरे चेंज करने, सबका काम हो जाएगा मोबाइल रिपेयरिंग के मामले में, और बिल्कुल चीपेस्ट प्राइस के अंदर। सब यार दोस्तों के पास वीडियो शेयर कर दो आईफोन लवरों के पास, ताकि उनके बहुत सारे पैसे बच सकें रिपेयरिंग के काम के लिए। और किसी भाई को रिपेयरिंग का काम सीखना है तो वो भी आके सीख सकता है, क्लासेस शुरू है, ये चेक कर सकते हो आप। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो और लाइक कमेंट करना मत भूलना, और सब्सक्राइब करके रख लो चैनल को नई नई इन्फॉर्मेशन के लिए। ये देख लो, कलर दिखा दिया आपको ऐसा है। और वीडियो को सब्सक्राइब करके रख लो, दूसरा पार्ट